सीरियसली ये काम देखने में जितना आसान है दोस्तों उतना बिल्कुल भी नहीं है। ये अभी जस्ट मैं हार्डली 1 किलोमीटर डिस्टेंस से लेकर आ रहा हूँ पूरे टाउन से और मेरी पूरी फट गई है। वेल आज का हमारी ये सिनेमैटिक फार्मिंग वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएगा। थक चुके हैं एंड अब यहाँ से हम निकलेंगे। मिलते हैं कल नए हमारे नए ब्लॉग के साथ, नए ब्लॉग के साथ। तब तक ले बाय, टेक केयर।